अल्लाह करीम के दो पाक नबी बैतुल्लाह शरीफ की बुनियादें उठा रहे थे, बुलंद कर रहे थे। वयरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल, जब उठाते थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस घर की बुनियादें और उनके साथ इस्माईल अलैहिस्सलाम भी थे। दो नबी हैं, पैगंबर हैं, अल्लाह की तौफीक से अल्लाह का घर बना रहे हैं, मुशक्कत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, बैतुल्लाह की तामीर कर रहे हैं। तो रब कहता है, पता है वो मुझसे कहते क्या थे? मेरा ही घर बना रहे हैं, पर मुझसे कहते थे रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, या अल्लाह ये खिदमत हमसे कबूल फरमा लेना, ये कबूल कर लेना। कबूलियत बड़ी नेमत है। कुछ लोगों के पास काबिलियत बड़ी होती है पर उनकी कबूलियत